नंबर 1, सुबह खाली पेट भीगे हुए बादाम खाने से याददाश्त तेज होती है और शरीर को दिन भर ऊर्जा मिलती है। नंबर 2, पके हुए पपीते का सेवन करने से पाचन तंत्र मजबूत होता है और कब्ज की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाती है। नंबर 3, तांबे के बर्तन में रात भर रखा हुआ पानी सुबह खाली पेट पीने से शरीर के टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं और त्वचा में चमक आती है। नंबर 4, भुने हुए चने और गुड़ का एक साथ सेवन करने से शरीर में खून की कमी बहुत तेजी से दूर होती है। नंबर 5, रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और गहरी नींद आती है। महादेव उसको खुश रखे जो इस वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करें।